चलिए स्टूडेंट, आज देखते हैं हम क्लास 10th मैथ्स की एक्सरसाइज 2.2 का सेकंड क्वेश्चन है ना। क्या दिया है सेकंड क्वेश्चन? फाइंड अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स। आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स फाइंड करना है, ईच विद गिवन नंबर एज द सम एंड प्रोडक्ट ऑफ इट्स जीरो। ये जो दिया है ये सम ऑफ प्रोडक्ट है, और ये जो दिया है ये ये दिया है सम ऑफ जीरोस, और ये दिया है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, और इनसे मिलाकर आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन फाइंड करनी है। अब जैसे अपनी जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है वो होती है ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है। अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सम ऑफ जीरोस जो होता है, सम ऑफ जीरोस, सम ऑफ जीरोस क्या होता है? तो सम ऑफ जीरोस अपन लिखते हैं माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स। एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे क्या है? बी है, अपॉन कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो क्या है? ए है। तो जो हमारा सम ऑफ जीरोस होता है वो होता है माइनस बी अपॉन ए। देन प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस देखें अपन, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होता है? कांस्टेंट होता है। तो कांस्टेंट कितना है? सी है। और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर आता है, तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है? ए है। तो ये हमारे होते हैं, एक फॉर्मूला बन गया, सम ऑफ जीरोस होता है माइनस बी अपॉन ए इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होता है? सी अपॉन ए। तो हम इसे सॉल्व करके हम ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन फाइंड करेंगे। देखो इसके लिए दो मेथड है, दोनों आपको बता देते हैं। जैसे आपको क्वेश्चन दिया है ये कि सम ऑफ जीरोस दिया है 1/4 और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दिया है -5, तो हम इसको सॉल्व करते हैं। हाँ, तो जो हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होती है वो क्या होती है? ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो। ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सम ऑफ जीरोस क्या होता है? सम ऑफ जीरोस का फॉर्मूला लगाएंगे, सम, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जो सम ऑफ जीरोस होगा, सम ऑफ जीरोस, सम ऑफ जीरोस क्या होता है आपका? मैंने अभी बताया माइनस बी अपॉन ए। माइनस बी अपॉन ए होता है। अब माइनस बी अपॉन ए में जो सम ऑफ जीरोस दिया है वो 1 अपॉन कितना दिया है? 4। कितना दिया है? 1/4। अब इसको हम कंपेयर करें तो यहाँ पे माइनस बी इक्वल टू कितना मिला? 1। तो इस सम ऑफ जीरोस इक्वल टू होता है माइनस बी अपॉन ए। तो यहाँ माइनस बी इक्वल टू देखो क्या मिलेगा? 1, और ए इक्वल टू क्या मिलेगा? 4। यहाँ पे ए इक्वल टू क्या मिला आपको? 4। अब यहाँ देखिए, यहाँ बी माइनस बी इक्वल टू 1 मिला, तो बी इक्वल टू क्या हो गया? -1 हो गया। अब ऐसे ही अपन क्या देखें, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होता है? कांस्टेंट मतलब सी अपॉन कोफिशिएंट ऑफ ए एक्स स्क्वायर क्या हो गया? ए। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या दे दिया उन्होंने? यहाँ पे दे दिया प्रोडक्ट ऑफ जीरो -1 दे दिया। अब -1 दे दिया तो इसके अपॉन में क्या ले लें अपन? 1 ले लें। अब यहाँ ध्यान से देखिए, जो अपना प्रोडक्ट ऑफ जीरोस आया है उसको अपन कंपेयर करें तो यहाँ पे b की वैल्यू क्या आ रही है? -1 आ रही है, और a की वैल्यू क्या आ रही है? 4। और लेकिन यहाँ पे a की वैल्यू क्या आ रही है? 1 आ रही है। तो हमें इससे इस 1 को, क्योंकि दोनों जगह सेम होना चाहिए, तो हमें इस 1 को कन्वर्ट करना है 4 में, है ना। तो इसको कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे भी 4 से मल्टीप्लाई, यहाँ पे भी 4 से मल्टीप्लाई, तो ये क्या हो गया? -4 अपॉन क्या हो गया? 4 हो गया। अब इसको अगर हम कंपेयर करें तो हमें देखिए, कंपेयर करने पे हमें क्या मिलता है? a इक्वल टू क्या मिलेगा? और c इक्वल टू क्या मिल गया आपको? -4 मिल गया। देन a इक्वल टू क्या मिल गया आपको? 4 मिल गया। आप देखो कंपेयर करा, a इक्वल टू 4 आ रहा है, a इक्वल टू 4 आ रहा है, b की वैल्यू -1 आ रही है, c की वैल्यू -4 आ रही है। देन क्वाड्रेटिक इक्वेशन, देन क्वाड्रेटिक इक्वेशंस क्या बनेगी?
हमारी जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन उसमें क्या आता है, ए आता है। ए कितना मिला आपको, 4 मिला, तो ये आ गया 4x²। फिर क्या मिला, बी कितना मिला, -1 मिला, तो ये हो गया -1 में x से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, x आएगा। और प्लस सी कितना मिला आपको, सी भी मिला -4, तो ये क्या आ गया आपका -4 = 0। तो ये गिवन सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दिए थे, उससे हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना ली। ठीक है, इस सम ऑफ जीरोस को हम अल्फा प्लस बीटा भी लिख सकते हैं। सम ऑफ जीरोस को क्या लिख सकते हैं, अल्फा प्लस बीटा। और इस प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को लिख सकते हैं अपन अल्फा इंटू बीटा, अल्फा इंटू बीटा। ठीक है, अब देखते हैं अपन एक और सेकंड मेथड देखते हैं, उससे भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। यहां देखिए मेथड सेकंड मेथड से सॉल्व करते हैं, देखते हैं यहाँ पे कितना दिया है। यहाँ पे अपन लिखेंगे गिवन दैट सम ऑफ जीरोस। सम ऑफ जीरोस मैंने क्या बताया, सम ऑफ जीरोस को क्या लिखते हैं, अल्फा प्लस बीटा। ठीक है, अल्फा प्लस बीटा, ये कितना दे दिया आपको, 1/4 दे दिया। ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा। इसकी वैल्यू इन्होंने क्या दे दी, -1 दे दिए। तो हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन निकालनी है। देन जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी, देखिए ध्यान से। उसके लिए फॉर्मूला होता है x² माइनस ब्रैकेट के अंदर सम ऑफ जीरोस इंटू x प्लस प्रोडक्ट ऑफ जीरो, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस इक्वल टू क्या हो गया, 0 हो गया। अब देखिए x² सम ऑफ जीरोस मतलब अल्फा प्लस बीटा, इसकी वैल्यू क्या दे दी, 1/4 इंटू x हो गया। फिर उसके बाद प्लस प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या दे दिया, -1 इक्वल टू क्या हो गया, 0। हम इसे इजी कर लेते हैं, तो ये आ गया -1/4x, देन प्लस माइनस क्या हो गया, -1 इक्वल टू 0। अब ये डिनोमिनेटर में 4 आ रहा है, तो इस 4 को हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पूरी इक्वेशन में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 4 से। तो 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या हो गया, 4x²। यहाँ मल्टीप्लाई करा तो 4 से 4 क्या हो गया, कैंसिल, x मिला। यहाँ मल्टीप्लाई करा तो ये 4 हो गया इक्वल टू 0। तो ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। ठीक है, ये सेकंड मेथड है। जिस मेथड से आपको इजी लगे आप वो मेथड यूज कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, है ना। तो सेकंड क्वेश्चन जो ऐसे ही करते हैं अपन, दोनों मेथड से इसको करके देखते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट मेथड से करके देखते हैं कि वी नो दैट जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है वो क्या होती है, ax² प्लस bx प्लस c इक्वल टू 0 ये होती है। इसमें क्या होता है, सम ऑफ जीरोस, सम ऑफ जीरोस, है ना। सम ऑफ जीरोस को अपन क्या लिखते हैं, अल्फा प्लस बीटा। इसकी वैल्यू क्या होती है, -b/a। क्या होती है, -b/a। अब यहाँ देखिए सम ऑफ जीरोस कितना दे दिया आपको, √2 दे दिया, इसके अपॉन में अपन ने 1 ले लिया। तो यहाँ आपको देखने में क्या मिला कि जो a की वैल्यू है वो यहाँ पे कितनी आ रही है, 1, और b की वैल्यू क्या आ रही है, √2 आ रही है। अब तो यहाँ फिर दूसरा देखते हैं अपन, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, है ना। क्या देखेंगे, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा। इसकी वैल्यू क्या होती है, c/a। और यहाँ पे c/a प्रोडक्ट ऑफ जीरोस कितना दे दिया, 1/3 दे दिया। अब यहाँ आप कंपेयर करिए, यहाँ कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे देखो a की वैल्यू क्या निकल रही है, 3, और c की वैल्यू क्या निकल रही है, यहाँ पे 1 निकल रही है। और यहाँ देखिए a की वैल्यू कितनी है, 1, और b की वैल्यू 2। लेकिन यहाँ पे देखो a को कंपेयर करो आप, a की वैल्यू यहाँ पे 3 है और यहाँ पे 1 है। तो हम क्या करेंगे, इस 1 को 3 में कन्वर्ट कर देंगे। 3 में कन्वर्ट करने के लिए हमने क्या करा, b/a √2/1 था, इसमें 3 से मल्टीप्लाई कर दिया और 3 से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। जब 3 से मल्टीप्लाई 3 से डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 3√2 मिला, और ये अपॉन में क्या आ गया, 3 आ गया। अब यहाँ अपन ने कंपेयर करा
कंपेयर करा तो a इक्वल टू क्या मिला आपको, b इक्वल टू क्या मिला, माइनस बी इक्वल टू क्या मिल गया आपको, माइनस बी इक्वल टू मिला 3√2 और a इक्वल टू क्या मिल गया आपको, 3 मिल गया। यहाँ पे देखिए b इक्वल टू, जब माइनस बी इक्वल टू 3√2 है तो ये आ गया -3√2। अब यहाँ कंपेयर करते हैं, देखिए a की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पे 3 और यहाँ पे भी a की वैल्यू क्या आ रही है 3, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, a इक्वल टू क्या मिल गया 3 मिल गया, b इक्वल टू क्या मिल गया आपको -3√2 और c इक्वल टू क्या मिल गया आपको 1 मिल गया। देन क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो बनी वो क्या बनी, अपनी जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है पहले आ गया 3 और एक्स स्क्वायर हो गया माइनस b की वैल्यू कितनी है -3√2, तो ये 3√2 x हो गया और c के प्लेस पे क्या आएगा 1, तो 1 इक्वल टू 0। तो ये हमारी क्या मिल गई, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। अब इसी क्वेश्चन को हम सेकंड मेथड से देखते हैं। तो सेकंड मेथड क्या होगी आपकी, मेथड सेकंड मेथड से देखेंगे तो क्या आएगा भाई, आपको गिवन में क्या है, गिवन दैट सम ऑफ जीरोस क्या हो गए, अल्फा प्लस बीटा। इसकी वैल्यू क्या दी है उन्होंने, √2 दी है, तो √2 लिख लिया अपन ने। फिर क्या दिया है आपको, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस अल्फा इंटू बीटा आपको क्या दे दिया 1/3। देन क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स स्क्वायर माइनस सम ऑफ जीरोस इंटू एक्स प्लस प्रोडक्ट ऑफ जीरोस इक्वल टू 1। अब देखिए ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस सम ऑफ जीरोस की वैल्यू कितनी मिली आपको √2, तो ये √2x लिख दिया अपन ने क्योंकि x भी है मल्टीप्लाई में। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की वैल्यू क्या हो गई 1/3, तो 1/3 इक्वल टू क्या हो गया 0। और इजी करें अपन तो ये अपॉन में 3 आ रहा है ना, इस 3 को अपन यहाँ से हटाएंगे तो क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। 3 से मल्टीप्लाई करा तो ये हो गया 3x², यहाँ 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3√2x आएगा और यहाँ 3 से मल्टीप्लाई करा, 3 से 3 कैंसिल, तो 1 इक्वल टू 0। तो ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है ना। जो मेथड आपको इजी लगे आप उस मेथड के यूज करके इसे सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब एक्सरसाइज 2.3 का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डिवाइडेड द पॉलिनोमियल px, ये पॉलिनोमियल px दिया है, इसको डिवाइड करना है पॉलिनोमियल gx से, gx से डिवाइड करना है और डिवाइड करने के बाद कोशेंट और रिमाइंडर फाइंड करने हैं। तो चलो इसको डिवाइड करते हैं अपन। यहां लिखा अपन ने px, तो ये क्या हो गया x³ माइनस 3x² प्लस 5x माइनस 3 और ये क्या हो गया x² माइनस 2। अब यहाँ ध्यान से देखिए कि यहाँ पे जो टर्म लिखी है वही नीचे आनी चाहिए। तो इसमें जो फर्स्ट टर्म दी है इसकी x², इस x² में कौन सी डिजिट या कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करें जो ये x³ मिल जाए। तो यहाँ पे x² है और हमें क्या चाहिए x³, तो इस x² में किससे मल्टीप्लाई करते हैं हम, x से। जब x से मल्टीप्लाई करा तो ये क्या आ गया x³ आ गया। फिर x का मल्टीप्लाई इसमें भी होगा तो ये कितना आएगा -2x, तो ये x वाली टर्म के नीचे लिखाई देगा। यहाँ बस ध्यान देना है आपको। चलिए देखें अपन x से x² में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिला x³ मिला हमको, x में -2 से मल्टीप्लाई करा तो 2x, x वाली टर्म के नीचे x वाली टर्म, उसको हम यहाँ लिखेंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना कि x² वाली टर्म के नीचे x² वाली टर्म, x वाली टर्म के नीचे x वाली टर्म आएगी। अब इनको अपन सब्ट्रैक्ट करते हैं। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखिए ये प्लस है तो यहाँ पे साइन चेंज हो जाएगा माइनस का, या माइनस है तो साइन चेंज हो जाएगा प्लस का। नीचे वाली जो वैल्यूज होती है उनके साइन चेंज होगा, ऊपर के साइन चेंज नहीं होते, ये बात ध्यान रखना। ये साइन हट गया है आपका। अब देखिए यहाँ पे साइन प्लस का है, यहाँ माइनस का है, तो प्लस माइनस क्या होगा माइनस, ये क्या हो गया कैंसिल।
यहाँ पे देखिए ये -3x² एज इट इज उतार देते हैं अपन। यहाँ पे प्लस साइन है और यहाँ पे भी प्लस साइन है, प्लस एंड प्लस प्लस हो जाएगा। 5 और 2 कितना हो गया, 7x हो गया, ठीक है। और ये -3 एज इट इज। दो चीज याद रखना है आपको, जो x वाली टर्म है x के नीचे आएगी, x² वाली टर्म x² वाली टर्म के नीचे आएंगी। और दूसरी चीज यहाँ साइन चेंज हो जाते हैं ना, हमेशा नीचे वाली जो वैल्यू लिखी होती है उनके साइन चेंज हो। अब देखिए x² में किससे मल्टीप्लाई करें तो 3x -3x² हो जाए। तो देखो x² तो आ रहा है, ये कांस्टेंट -3 नहीं आ रहा है, तो हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, -3 से। जब -3 से मल्टीप्लाई करो तो ये कितना हो गया, -3x² हो गया। माइनस और माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो ये प्लस क्या हो गया, 6 हो गया। अब इसको अपन सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस था तो ये क्या हो गया, प्लस हो गया, प्लस था तो ये क्या हो गया, माइनस हो गया। ये साइन चेंज हो गया है ना, माइनस प्लस क्या होगा, माइनस कैंसिल हो गया, ये कितना हो गया 7x, ये भी माइनस ये भी माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, लेकिन साइन का आएगा माइनस का, क्योंकि बड़ी डिजिट माइनस की है, तो ये माइनस क्या हो गया 3 और 6 कितना हो गया 9, लेकिन साइन का आएगा माइनस का। तो हमें यहाँ पे देखिए हमें जो कोशेंट मिला है, हमें देखिए यहाँ पे जो कोशेंट मिला है वो कोशेंट क्या हो गया आपका x -3 हो गया। और जो रिमाइंडर मिला है, जो ये रिमाइंडर मिला है वो रिमाइंडर आपका कितना हो गया 7x - 9। तो ये अपने फाइंड हो। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं अपन, कि आपको यहाँ पे दिया है px इक्वल टू दिया है x⁴ -3x² + 4x + 5 और gx फंक्शन जो दिया है वो x² + 1 - x दिया है। तो हमें इसे डिवाइड करना है, तो देखिए अपन सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो पॉलिनोमियल्स हैं उसमें x² आ रहा है, फिर 1 आ रहा है, फिर -x आ रहा है, तो -x को पहले लिख सकते हैं, 1 को बाद में लिख सकते हैं। तो यहाँ हम डिवाइड करते हैं, पहले px लिखा, px क्या हो गया x⁴ -3x² + 4x + 5, ठीक। अब gx कितना दिया है तो x², x वाली टर्म को पहले लिख लेंगे -x + 1। अब इससे हम डिवाइड करते हैं, तो यहाँ x² है और यहाँ x⁴ है, तो हम x² में क्या करें, x² का मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि मल्टीप्लाई में पावर प्लस होती है, तो x⁴ ये कितना हो गया 4 हो गया। अब इस x² का मल्टीप्लाई इस x में भी होगा, तो x² का मल्टीप्लाई करेंगे x में तो x³ आएगा। तो यहाँ क्यूब वाली कोई टर्म दिख रही है क्या, नहीं दिख रही है। तो नहीं दिख रही है तो हम इस क्यूब वाली टर्म को बाहर लिख देंगे, आउटसाइड लिख देंगे, -x का x में करा तो ये क्या हो गया x³ हो गया, है ना। ये टर्म नहीं थी तो इसको अपने बाहर लिख दिया। फिर देखिए x² का 1 में करेंगे तो क्या आएगा, x² आएगा, तो ये x² वाली टर्म के नीचे लिख दिया अपन ने, ये क्या हो गया, ये x² हो गया। अब इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये माइनस हो गया, ये माइनस प्लस क्या हो गया, माइनस हो गया, और ये माइनस का था तो क्या हो गया, प्लस का हो गया, ये साइन हट गए, माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये -3 और ये x² -3x², ये x², तो ये क्या हो गया -4x² हो गया, ठीक है। अब ये क्या हो गया, प्लस का 4x हो गया और ये 5 हो गया। अब यहाँ पे देखिए टर्म दी थी x³ था तो नेगेटिव था, नीचे पॉजिटिव हो गया, तो x³ वाली टर्म हम सबसे पहले लिख लेंगे, प्लस में आएगी तो ये +x³ लिख दिया। अब देखिए यहाँ पे x² है और यहाँ पे x³ है, हम किससे मल्टीप्लाई करें, +x से कर दें, x से करा तो ये क्या हो गया x³ हो गया। फिर x का x में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, x² आएगा माइनस का, फिर x का 1 में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, x मिलेगा। अब इसको हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो ये प्लस है तो ये क्या हो गया माइनस, ये माइनस है तो क्या हो गया प्लस, ये साइन हट जाएंगे, ये प्लस है तो माइनस, ये साइन हट गए। अब देखिए ये प्लस और माइनस, प्लस माइनस क्या होगा माइनस, ये क्या हो गया कैंसिल, ये माइनस और प्लस क्या होगा माइनस होगा, तो ये 4x² में से x² जाएगा तो क्या बचेगा आपको 3x²। अब साइन देखिए यहाँ बड़ी डिजिट 4x² है तो माइनस का आ गया, ये देखिए प्लस और ये माइनस, प्लस माइनस माइनस होगा, 4x में से x जाएगा तो 3x मिला हमें। अब इसका साइन देखेंगे, प्लस का साइन आ रहा है तो प्लस लिख दिया और प्लस क्या हो गया 5।
अब देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे कितना है आपका -3 x²। एक्स स्क्वायर तो आ रहा है, ये कांस्टेंट नहीं आ रहा है, तो हम क्या करेंगे -3 से मल्टीप्लाई करेंगे। -3 से मल्टीप्लाई करा तो ये -3x² हो गया। माइनस और प्लस, माइनस और माइनस माइनस प्लस होता है, तो 3 का x में करा तो ये क्या हो गया, प्लस का 3x हो गया, और माइनस प्लस माइनस होगा तो ये -3 हो गया। अब इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस का था साइन चेंज हुआ प्लस हो गया, प्लस का था साइन चेंज हुआ माइनस हो गया, माइनस का था साइन चेंज हुआ प्लस का हो गया। तो ये माइनस और प्लस सेम है, ये कैंसिल हो जाएंगे, ये भी सेम है और ये प्लस माइनस है, कैंसिल हो जाएगा, ये भी प्लस का, ये भी प्लस का। 5 और 3 कितना हो गया, 8 हो गया। तो हम यहाँ देखते हैं, यहाँ पे हमें जो कोशेंट मिला है, कोशेंट मिला है वो कितना मिला है, x² प्लस x -3। और ये जो रिमाइंडर मिला है, रिमाइंडर हमें जो मिला है वो रिमाइंडर क्या मिला है, 8। ठीक है,